Hey friends, today we will be studying about a very important topic, renin-angiotensin system. Now to start with, we have angiotensinogen, which is converted to angiotensin 1 in presence of enzyme renin. Then these angiotensin 1 is converted to angiotensin 2, and these angiotensin 2 is the main which acts on angiotensin 1 and angiotensin 2 receptors. This angiotensin 1 and angiotensin 2 are converted in presence of an enzyme, angiotensin converting enzyme. Now we will be talking something about renin. The questions like, where is it synthesized in our body? What are the positive and negative signals for release? What is the mechanism of action? What are the drugs which are available for renin? And what are the interactions of these drugs? Now, where is it synthesized in our body? We all know that we have a Bowman's capsule, a nephron which has a Bowman's capsule, a proximal convoluted tubule. We have a descending loop of Henle. Then we have an ascending limb of loop of Henle. Then we have a thick ascending limb of loop of Henle. And then we have a DCT and a collecting tubule. Now, we have a juxtaglomerular apparatus which consists of a part of a DCT which has gotten a specialized cell which is known as macula densa. Then we have mesangials. Then we have efferent and afferent arterial of the Bowman's capsule. This all consists of and forms a very specialized apparatus that is known as juxtaglomerular apparatus. The word itself says that it is juxta, that is adjacent to the glomerulus. Hence it is known as JG apparatus, juxtaglomerular apparatus. Now we talk about the positive signals. Macula, first of all, we have a macula densa pathway. Here these macula densa cells, these are the specialized cells and sensitive cells for any decreased sodium load at the GG apparatus. They would sense a decreased sodium load at the GG apparatus, then these macula densa cells get activated and leads to increased renin release. Now, second pathway, what we have is a baroreceptor pathway. This juxtaglomerular apparatus is very sensitive to change in renal perfusion pressure. Now, any slight change in the renal perfusion pressure will lead to autoregulation of this baroreceptor pathway. Then a decrease at the pressure at the juxtaglomerular apparatus will lead to activation of these macula densa cell, and these macula densa cell will lead to increased renin release. This is the baroreceptor pathway. Then we have the third pathway, which is a beta adrenergic pathway, or we can simply say it a sympathetic stimulated pathway. Now, the cells are under direct influence of the sympathetic system. So any sympathetic overactivity will lead to increased renin release. Now we come on to the second enzyme, which is angiotensin converting enzyme. What we are going to talk about this is, we are going to talk about slightly the history. Where is it synthesized in our body? What has angiotensin converting enzyme to do with bradykinin, which is a very specialized question, and what are the drugs which are available, what are the mechanism of action, what are the interactions, what are the side effects, and what are the uses of these drugs. Now, where is it synthesized in our body? In lungs, in kidneys, and the plasma. Lungs being the most common and the most heaviest part, most important source of ACE enzyme. Now, to talk about the history, there was a research going on, a Brazilian pit viper. उन्होंने वहाँ पर ये पाया कि एक ऐसा factor था जो कि bradykinin की vasodilatory action को potentiate कर रहा था. That is, they found a factor which intensifies the action of bradykinin, which intensifies the vasodilatory action of the bradykinin. इससे हमको ये पता चला कि कोई ना कोई एक एंजाइम इस ब्राज़ीलियन पिट वाइपर में प्रेजेंट है जो कि ब्रेडिकाइनिन के टूटने को रोक रहा है. दैट इज एनी एंजाइम विच इज़ प्रेजेंट, अ फैक्टर
that leads to decreased destruction of the bradykinin. फिर और खोज हुई, अपने को ये पता चला कि उस फैक्टर का नाम क्या था. उस फैक्टर का नाम पता चला काइनिनेज 2. उस फैक्टर का नाम अपने को पता चला काइनिनेज 2. फिर और रिसर्चेस हुई, और रिसर्चेस के बाद अपने को ये पता चला कि ये जो काइनिनेज 2 है, इट इज़ एग्जैक्टली द सेम एज दैट ऑफ एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम. ये दोनों एक ही बात हुई, ऐसा बाद में रिसर्चर्स ने बताया. फिर इसका मतलब ये हुआ कि कभी भी अगर आप एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम को इनहिबिट करोगे तो काइनिनेज भी इनहिबिट हो जाएगा, और अगर काइनिनेज इनहिबिट हुआ तो ब्रेडिकाइनिन ज़्यादा अवेलेबल होगा उसकी एक्शंस को करने के लिए. अगर ब्रेडिकाइनिन ज़्यादा अवेलेबल हुआ, क्योंकि ब्रेडिकाइनिन एक इन्फ्लेमेशन का मीडिएटर है, अगर ये ज़्यादा अवेलेबल हुआ तो इसने ज़्यादा वेजोडाइलेशन करवा देना है, और इसी के कारण ACE इनहिबिटर्स के बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जो कि ब्रेडिकाइनिन से रिलेटेड होते हैं, जिसके बारे में अपन ACE इनहिबिटर्स में पढ़ेंगे. व्हेनेवर देयर विल बी वी गिव ACE इनहिबिटर्स, इट विल पोटेंशिएट द एक्शंस ऑफ ब्रेडिकाइनिन. नाउ वी विल बी टॉकिंग अबाउट एन इम्पॉर्टेंट एंजाइम, एंजियोटेंसिन 2. Now this is the main in a major hormone that leads to the action. Now this angiotensin 2 is the main and the most potent factor. Are the action mediated by angiotensin 1 receptors? Most importantly, it leads to vasoconstriction. It is a very potent vasoconstrictor agent in our body. Then it leads to direct renal vasoconstriction action. Adrenal cortex, which its action on adrenal cortex leads to increased aldosterone release. This aldosterone leads to increased sodium and water retention in the body. It has got a fibrotic effect. It has got a hypertrophic effect. It leads to increased oxidative stress in our body. Then we have angiotensin 2 receptors, where we see vasodilation. It has got an anti-fibrotic effect. It has got an anti-hypertrophic effect. It leads to decreased oxidative stress. Now these, a point of catch is, these angiotensin 2 receptors are very upregulated in our fetal life, and they are very downregulated in our adult life. So therefore, the action of angiotensin 2 will be majorly on angiotensin 1 in our adult life. These are only expressed whenever we have a cardiac or any hypertensive disease. How this? Drugs which acts on the renin angiotensin system. So what all the drugs we have which acts on this angiotensin system is a direct renin inhibitor, DRI. Then we have a drug which acts on angiotensin converting enzyme. Also known as ACE inhibitors, ACE inhibitors, or commonly known as ACE inhibitors. Now we have a receptor blocker which leads to in blocking of the receptors where the angiotensins act. To be more precise, these angiotensin receptor blockers are the one which blocks only angiotensin 1 receptors. These are most commonly known as angiotensin converting enzyme inhibitors, ACE inhibitors. First, we will be seeing the classification of this. We have captopril, we have lisinopril, we have ramipril, we have fosinopril, we have enalapril, we have
thorendoprel. Then we have perindoprel. These are all the prel agents. इंडिया में एक बहुत ही अच्छा एजेंट इसको याद करने के लिए प्रल लिक्विड, जिसका ऐड बहुत ही टीवी पर आपने देखा होगा, इसे अपन याद कर सकते हैं कि प्रल ग्रुप की ड्रग है प्रल. सो नाउ वी विल बी टॉकिंग अबाउट द डिटेल्स ऑफ दिस ड्रग्स. ऑल द एसी इनहिबिटर्स आर प्रो ड्रग एक्सेप्ट कैप्टोप्रिल एंड लिसिनोप्रिल. ये सारी इनएक्टिवेटेड फॉर्म में प्रेजेंट होती है, अपनी बॉडी में आकर फिर एक्टिवेटेड फॉर्म में कन्वर्ट होती है, दे आर प्रोडक्ट्स. अ ड्रग जो कि इनालाप्रिल, जो इनालाप्रिल का एक्टिव फॉर्म होता है इनाराप्रिलेट, ये ड्रग हाइपरटेंसिव इमरजेंसीज में यूज़ की जा सकती है. इनाराप्रिलेट जो कि इनाराप्रिल का एक एक्टिव फॉर्म होता है, हाइपरटेंसिव इमरजेंसीज में यूज़ की जा सकती है. देन और इसको आई भी दिया जाता है. इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट इज साइड इफेक्ट्स. व्हाट आर द साइड इफेक्ट्स ऑफ एसी इनहिबिटर्स. ACE inhibitors और bradykinin, जो कि अभी अभी अपन ने पूरी की पूरी कहानी यहाँ पर देखी कि किस तरीके से वो काइनेस टू पर मिला हुआ है और किस तरीके से bradykinin के साइड इफ़ेक्ट्स को पोटेंशिएट करता है. तो जो एसोसिएटेड दीज आर द साइड इफ़ेक्ट्स विच आर एसोसिएटेड विद bradykinin. इसको याद करने के लिए सबसे अच्छा निमोनिक जो कि अपने पास प्रेजेंट है वो है दारू. डी से है ड्राई कफ, ए से है एंजियो एडीमा, आर से है रैशेस एंड यू से है अर्टिकेरिया. दीज आर ऑल द साइड इफेक्ट्स विच आर एसोसिएटेड विद bradykinin. ये सारी की सारी साइड इफेक्ट्स bradykinin के एक्शन के पोटेंशिएशन के कारण होते हैं. उसके बाद जो साइड इफेक्ट्स होते हैं वो होते हैं डिसड्यूसिया, अल्टर्ड टेस्ट सेंसेशन, हाइपरकलीमिया. अब अपने को ये जानना है कि यह हाइपरकलीमिया कैसे कराता है. ये देखने के लिए अपने को फिर से रास रेडनेजन सिस्टम की तरफ जाना पड़ेगा, जहाँ पर सबसे पहले अपने पास होता है एंजियोटेंसिनोजन, जो कि एंजियोटेंसिन 1 में कन्वर्ट होता है, फिर वो एंजियोटेंसिन 2 में कन्वर्ट होता है. एंजियोटेंसिनोजन रेनिन के प्रेजेंस में, फिर 81 एंजियोटेंसिन ACE के प्रेजेंस में. दिस एंजियोटेंसिन 2 एड्रिनल कॉर्टेक्स पे जाकर एक्ट करता है. एड्रिनल कॉर्टेक्स से रिलीज होने वाले मिनरलोकॉर्टिकॉइड, दैट इज ये एल्डोस्टेरोन के सिक्रीशन को बढ़ाता है. अब अपने को यह पता है कि एल्डोस्टेरोन क्या करता है. ये सबसे पहला सोडियम वाटर रिटेंशन करवाता है, ये बहने वाले सोडियम और वाटर को रोक कर अपने बॉडी में रिटेन करेगा. दूसरा ये पोटेशियम और सोडियम एंटीपोड रिसेप्टर्स पर काम करता है, ताकि सोडियम का रीअब्जॉर्प्शन बढ़ सके और पोटेशियम का एक्सक्रीशन बढ़ सके. पोटेशियम लॉस बढ़ेगा इन एक्सचेंज ऑफ सोडियम इन अवर बॉडी, जिसके कारण हाइपोकलीमिया होगा. नाउ अब अपन ने दिया हुआ है एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर. अब क्या ये एंजियोटेंसिन 2 को कन्वर्ट करे, कम कन्वर्ट होगा, जिसके कारण एड्रेनल कॉर्टेक्स से एल्डोस्टेरोन कम सिक्रिट होगा, जिसके कारण पोटेशियम सोडियम एंटीपोड पर वो कम एक्ट करेगा, जिसके कारण पोटेशियम के लॉसेस कम होंगे, जिसके कारण अपनी बॉडी में हाइपोकलीमिया बढ़ेगा. यही वो मेन क्वेश्चन आता है, जो कि बहुत वही वो मेन कंसेप्ट है जो कि अपने को ये बताता है कि एंजियोटेंसिन एक हाइपरकलीमिया कैसे करवाएगा. एंजियोटेंसिनोजन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर्स हाइपरकलीमिया कैसे करवाएंगे, यहाँ पर अपन देख चुके हैं. अपन ये देखने के बाद ये बोल सकते हैं कि एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम एक इनडायरेक्ट एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट हो सकते हैं, दैट इज वो एल्डोस्टेरोन को इनडायरेक्टली इनहिबिट कर रहे हैं या उनके सिक्रीशंस को इनडायरेक्टली कम कर रहे हैं. सेकेंड साइड इफेक्ट व्हाट वी नो इज फीटोपैथिक इफेक्ट और नोन इज टेराटोजेनिक इफेक्ट. ये हॉर्गन हाइपोप्लेजिया करवाते हैं. सबसे मोस्ट कॉमन जो हाइपोप्लेजिया होगा ऑर्गन का, वो होगा लंग हाइपोप्लेजिया, क्योंकि ये लंग में से ही जनरेट होते हैं, इसके कारण ये लंग का मोस्ट कॉमन हाइपोप्लेजिया करवाते हैं. देन वी हैव ग्रैनुलोसाइटोपेनिया. इसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्ट्राइंडिकेशन इसका है, जो कि है बायलैटरल रीनल आर्टरी स्टेनोसिस. बोले तो दोनों ही तरफ की रीनल आर्टरी में स्टेनोसिस है फाइबर. अब इसमें क्यों नहीं देते हैं? होता क्या है, मैंने तुमको ये बताया था, वी हैव नोन दैट कि यह रीनल वैस्कुलेचर पर भी वेजो कंस्ट्रिक्शन कराता है.
रीनल वैस्कुलेचर पे भी इसका डायरेक्ट इफेक्ट होता है। ये रीनल वैस्कुलेचर की इफ्रंट जो आर्टेरियल होती है अपने वुमेन्स कैप्सूल की, वहाँ जाकर ये फेजो कंस्ट्रक्शन कराता है ताकि रीनल परफ्यूजन बढ़ सके। पर अगर बायलैटरल रीनल आर्टरी स्टेनोसिस है तो पहले ही ब्लड कम होगा, पहले ही रीनल परफ्यूजन कम हो रहा होगा, और अगर एंजियोटेंसिन 2 अपन ने ज़्यादा देर तक दे दिया तो और रीनल परफ्यूजन कम होने के चांसेस रहते हैं। और अगर रीनल परफ्यूजन कम हो गया तो रीनल इस्चीमिया एंड रीनल फेलियर तक बात पहुंच सकती है। इसके कारण बायलैटरल रीनल आर्टरी स्टेनोसिस में कभी गलती से भी रनिन एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम। नाउ वी विल बी टॉकिंग अबाउट अ डिफरेंट क्लास दैट इज एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर्स। इन दिस वी हैव लोसार्टन, वेलसार्टन, कैन टेलमिसार्टन इन ब्लॉकर। यहाँ पर ब्रैडीकाइनिन से कोई भी एसोसिएटेड साइड इफेक्ट्स देखने को नहीं मिलते, जिसके कारण इन्हें उन पेशेंट्स में प्रेफर किया जाता है जिनमें एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम के कारण बहुत सारे साइड इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं। इसकी पोटेंसी और इफिकेसी दोनों की दोनों सेम है एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर्स के जैसे। दोनों के कॉम्बिनेशन पर अगर बात करें तो ACE इनहिबिटर जो कि एंजियोटेंसिन 2 को बनने नहीं देगी, ये चेक करेगी कि एंजियोटेंसिन 2 न बने जिसके कारण एंजियोटेंसिन 2 मीडिएटेड एक्शंस न हो। दूसरा, एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर सबसे पहली बात एंजियोटेंसिन 1 रिसेप्टर को ब्लॉक करेगी, दूसरा ये चेक करेगी कि एंजियोटेंसिन 2 नॉन ACE पाथवे से न बन रहा हो ज़्यादा। नॉन ACE पाथवे एक नई टर्म है जो कि ये बताती है कि एंजियोटेंसिन 1 एंजियोटेंसिन 2 में सिर्फ और सिर्फ एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम के पाथवे से ही बनता नहीं, ये दूसरे एक एंजाइम काइमेज के प्रेजेंस के कारण भी बन सकता है, और यही काइमेज नॉन ACE पाथवे में होता है। नाउ वी विल बी टॉकिंग अबाउट द यूजेस ऑफ ACE इनहिबिटर्स एंड एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर्स। सबसे पहला यूज है हाइपर टेंशन। नाउ वो द सेकेंड यूज वी हैव इज कंजेस्टिव हार्ट फेलियर, इवॉल्विंग MI मायोकार्डियल इन्फेक्शन, डायबिटिक नेफ्रोपैथी। इनफैक्ट ACE इनहिबिटर्स आर द ड्रग ऑफ चॉइस फॉर डायबिटिक नेफ्रोपैथी। देन वी हैव डायबिटिक रेटिनोपैथी। देन वी हैव वेन यू कैन यूज दिस बोथ ACE इनहिबिटर्स एंड ARBs इन नॉन डायबिटिक रीनल डिजीजेस ऑल्सो। एंड द लास्ट एंड द फाइनल यूज ऑफ ACE इनहिबिटर्स इज स्क्लेरोडर्मा क्राइसिस। Then we have a specialized group of drug which leads to inhibition of renin. These are the direct renin inhibitors. First one we have is eliskarin. Then second one we have is remicarin. And the third and the foremost drug which is present as a direct renin inhibitor is enalcarin. That's all for the day. Thank you for watching.